हेलो गाइस, मेरा नाम प्रसाद त्रिपाठी है और हम आज आपको फार्म के बारे में जानकारी देंगे। 1 to 35 डेज जो भी हमारे फार्म में काम होता है वो सब हम आपको जानकारी देंगे। आइए आपको अपने फार्म की तरफ देते हैं। ये हमारा पोल्ट्री फार्म है जो कि 3500 बच्चों का है, जिसमें हम लोग 2500 बच्चे डालते हैं गर्मी में। ये हमारा फार्म है। बच्चों के अंदर गर्मी बहुत होता है और हमारे पुनवासी जी बच्चों के लिए तैयारी करते हुए, घर बनाते हुए यह पन्नी लगाते हैं, जिसके कारण पहले दिन बच्चे को ठंड लगती है। और यह 3 गार्ड बनाए हैं हम लोगों ने, जिसमें एक गार्ड में 800 बच्चे रहेंगे। और ऐसी ही जानकारी हम आपको आगे भी देंगे। देखिए, इतनी मेहनत करते हुए और अपने ही काम से ये आगे बढ़ेंगे। यही सारे फार्म की जानकारी रखते हैं और सब मदद इन्हीं की होती है सारी काम। और आज पहला दिन है फार्म का, तो थोड़े दिन बाद कल दूसरा दिन होगा और जब बच्चा गिरेगा तब हम आपको जानकारी देंगे। ये 3 गार्ड बने हुए हैं। आमतौर पे ये प्लास्टिक के गार्ड हैं, मगर हम लोग कहीं की पन्नी का भी यूज कर लिया जाता है। यह ड्रिंकर है पानी का, जो ऑटोमेटिक है और इस पाइप के द्वारा आता है इसमें पानी। इसमें एक पानी और एक दाना आता है। जब बच्चे छोटे होते हैं तो छोटे छोटे दाना डब्बे होते हैं यहाँ पे,